अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक। तो आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं प्रिंस पर्ल का, जो कि पाकिस्तान की लोकल इंडस्ट्री में एक लेटेस्ट एडिशन है। और इस रिव्यू को शूट करने के लिए मैं थोड़ा सा एक्साइटेड इसलिए हूँ क्योंकि इसकी प्राइस जो है वो काफ़ी अट्रैक्टिव है। 10,50,000 में ये गाड़ी लॉन्च हुई है। 3,50,000 रुपये पे आप इसकी बुकिंग करवा सकते हैं। दूसरा इसका ये है कि इन्होंने इस चीज़ में एफिशिएंट है कि इन्होंने इस गाड़ी का टेस्ट रन काफ़ी किया हुआ है। अगर आप YouTube उठा के देखें और आप प्रिंस पर्ल सर्च करें तो आपको पता चलेगा कि 6-7 महीने पार्कवीज वालों ने इसका रिव्यू किया हुआ है, विच मीन्स कि 6-7 महीने से इस गाड़ी को टेस्ट रन किया जा रहा था। इस गाड़ी में जो इश्यूज आ रहे थे उनको रिजॉल्व किया जा रहा था और अपेरेंटली ये लगता है कि सारे इशू मसले मसाइल जो जो आ सकते थे इस गाड़ी को चलाने के बाद वो हल किए गए हैं और फिर ही ये गाड़ी लॉन्च की है, जैसे कि गाड़ी का लॉन्च होने का हक होता है। तो मेरे पास यहाँ पे चाबी मौजूद है, सेंट्रल लॉकिंग वाली चाबी है ये। आइए इसके अंदर बैठते हैं। ऑलराइट, लेट्स स्टार्ट द कार। चाबी हमारे पास मौजूद है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बीच में आरपीएम मौजूद है, 1.2 1.3 हो रहा है। हम हल्की सी रेस के बाद में चेक करते हैं। ऑलराइट, और नीचे हमें ट्रिप शो हो रही है और यहाँ पे ये टोटल ओडोमीटर के आज तक 86 किलोमीटर चल चुकी है और यहाँ पे हमें बीच में डिजिटल डिस्प्ले में स्पीडोमीटर शो हो रहा है। तो यहाँ पे इट्स अ वेरी सिंपल स्टीयरिंग व्हील विदाउट एयरबैग्स। एयरबैग इस गाड़ी के अंदर मौजूद नहीं है, ठीक है। ऑल्दो एक कवर इन्होंने दिया हुआ है ऐसे कि जैसे इसमें एयरबैग है, मगर इसमें एयरबैग मौजूद नहीं है। एस्थेटिक्स के लिए इन्होंने कवर दिया हुआ है यहाँ पे। और ये पी जो है अनलाइक द किया काफ़ी ह्यूज और इवन लाइक यूनाइटेड काफ़ी ह्यूमंगस और काफ़ी अजीब लगता था, तो इन्होंने पी थोड़ा सा स्टाइलिश रखा हुआ है यहाँ पे और प्रिंस नीचे लिखा हुआ है। तो स्टीयरिंग व्हील जो है एज कम्पेयर टू यूनाइटेड ब्रावो एंड इवन किया थोड़ा सा रीजनेबल है इन टर्म्स ऑफ इट्स द फॉन्ट स्टाइल एंड द एम्बलम विच दे हैव पुट ऑन द स्टीयरिंग व्हील। अच्छा जी, इंफोटेनमेंट सिस्टम में हमारे पास यहाँ पे AM FM की सहूलत मौजूद है, ब्लूटूथ मौजूद है। और लेट्स पुट ऑन द रिवर्स गियर, चेक करते हैं बैक कैमरा है कि नहीं है। ऑलराइट, जेन्युइन बैक कैमरा इंस्टॉल्ड है और हमारे पास ये वाली लाइंस भी यहाँ पे जा रही है। एसी के पैनल के नीचे यहाँ पे एक छोटा सा USB का पोर्ट हमारे पास यहाँ पे मौजूद है, ठीक है। यहाँ पे आप USB वगैरह लगा सकते हैं। हम एसी के पैनल की बात करते चलें आई एम एक्चुअली ट्राइंग टू फिगर आउट कि हमें कैसे पता चलेगा हवा कितनी तेज है। हमें अंदाजा ही लगाना पड़ेगा। वन थिंग कि इंडिकेटर्स जो है इसके लेफ्ट साइड पे हैं स्टीयरिंग व्हील के, लाइक अ जर्मन कार, ठीक है। और वाइपर जो है उसकी ऑप्शन हमारे पास राइट साइड के ऊपर है। साइड वाले शीशे जो हैं आप ऊपर लेफ्ट पे करके या राइट पे करके इस नॉब की मदद से ऐसे करके एडजस्ट कर सकते हैं। जो है वो रिट्रैक्टेबल नहीं है मगर उसमें इंडिकेटर मौजूद है। उसके साथ हमारे पास यहाँ पे डिग्गी खोलने की ऑप्शन मौजूद है। मैं जो ही बटन दबाऊंगा तो इसकी गाड़ी की डिग्गी जो है वो खुल जाएगी। जस्ट चेक दिस आउट। अब मैं बटन दबाऊंगा और डिग्गी खुल जाएगी। ऑलराइट, ये एक छोटा सा शशका इन्होंने इस गाड़ी में दिया हुआ है। 10,50,000 रुपये में ये फीचर मिल रहा है। मुझे तो इस फीचर को देख के खुशी हुई इस प्राइस में। वेरी नाइस प्राइस फॉर सच अ फीचर। ये फीचर मैंने इसके अलावा फॉर्च्यूनर में देखा था जो मुझे याद आ रहा है। यहाँ पे हमारे पास चारों विंडोज पावर की ऑप्शन मौजूद है, ठीक है। ड्राइवर की जो है वो भी फुली पावर्ड नहीं है, वो भी जो है वो पावर विंडो है मगर फुली पावर्ड नहीं है। तो चारों विंडोज पावर्ड है हमारे पास यहाँ पे। और सेंट्रल लॉकिंग की सहूलत हमारे पास मौजूद है। और उसके साथ साथ आप इन 3 शीशों को ड्राइवर जो है वो ऐसे करके कंट्रोल कर सकता है कि आया कोई और खोले या ना खोले। अगर हम इसके कंपार्ट्स की बात करते चलें तो पैसेंजर साइड पे यहाँ पे एक छोटा सा कंपार्ट मौजूद है। डोर हैंडल के अंदर यहाँ पे कॉइन्स वगैरह रखने की सहूलत मौजूद है। इस पैनल के अंदर इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ यहाँ पे जो है एक छोटी सी टेबल टाइप जगह मौजूद है, क्योंकि ये स्लोप है, इसमें हल्की सी स्लोप है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि थोड़ी बहुत रिलायबल है। इसको थोड़ा सा और स्लोप में डाउनवर्ड करते तो मजीद बेहतर हो सकता था। अच्छा जी, नीचे जो है वो ग्लव कंपार्टमेंट हमारे पास मौजूद नहीं है। आप चाहें तो यहाँ पे टिश्यू का डब्बा रख सकते हैं उल्टा के, या ऐसे करके टेलीफोन वगैरह आप रख सकते हैं या वॉलेट रख सकते हैं। खोलने की कोई जगह मौजूद नहीं है यहाँ पे।
चलें, ये भी कन्वीनियंस के लिहाज से सही है। ग्लव कंपार्टमेंट बना देते तो अच्छा रहता है, मगर शायद कॉस्ट कटिंग यहाँ पे की गई है, तो चलें कोई नहीं, खैर है। अच्छा जी, गियर के बिल्कुल ऊपर यहाँ पे एक छोटा सा एक जगह मौजूद है जहाँ पे आप कॉइन्स वगैरह रख सकते हैं, और गियर बॉक्स के पीछे यहाँ पे एक काफ़ी कन्वीनियंट और हैंडी एक छोटा सा कंपार्ट मौजूद है। यहाँ पे आप अपना सेल फोन वगैरह रख सकते हैं। हैंड ब्रेक नीचे करके देखते हैं, ठीक है, नो इशू। तो वो है हैंड ब्रेक के बिल्कुल पीछे यहाँ पे एक छोटा सा कप होल्डर मौजूद है। यहाँ पे चाहे ड्राइवर अपना कप रखे या पैसेंजर रखें या पिछले लोग रखें, मल्टीपर्पज़ कप होल्डर यहाँ पे मौजूद है। तो डोर हैंडल के अंदर एक छोटा सा खाना मौजूद है कॉइन वगैरह रखने के लिए, और ये एक छोटा सा कंपार्ट मौजूद है पिछले लोगों के लिए। यहाँ पे कॉइन रखने की सहूलत मौजूद है, और नीचे एक छोटा सा खाना मौजूद है जिसमें एक जूस का डब्बा आ सकता है या एक छोटी सी बॉटल बिल्कुल पतली सी आ सकती है। अगर हम हेड स्पेस की बात करते हुए चलें तो ड्राइवर के लिए हेड स्पेस इज प्रीटी कन्वीनियंट, नथिंग रॉन्ग इन हियर, ठीक है। और अगर हम लेग स्पेस की बात करते चलें तो लेग स्पेस भी जो है इट्स गुड इनफ। स्टीयरिंग व्हील के साथ मेरी टांगे जो हैं वो टच नहीं हो रही हैं, तो डिसेंट लेग स्पेस यहाँ पे मौजूद है। ऑल्दो ये जो गियर बॉक्स जो है यहाँ पे जो लगा हुआ है, और जो पावर विंडोज़ का जो ये यूनिट यहाँ पे लगा हुआ है, यहाँ पे मेरी टांगे ऐसे करते हुए टच हो रही हैं, विच इज़ ओके, क्योंकि हमें जापानीज़ गाड़ी की आदत है, ठीक है, उसमें आप बिल्कुल चौड़े होकर बैठ सकते हो। मगर एक लोकल इंडस्ट्री के हवाले से गुड जॉब। पीछे चल के देखते हैं पीछे क्या सीन है। तो अभी मैं आके बैठा हूँ पीछे, ठीक है, और आप लोग देख सकते हैं कि लेग स्पेस जो है वो अभी भी कन्वीनियंट मौजूद है। ऑल्दो मैं ये इमेजिन कर रहा हूँ कि अगर मुझसे कोई लंबा बंदा बैठे 6 फुट का, तो हो सकता है उसकी टांगें आगे टच हों। और बीच में हमारे पास एक बम्प मौजूद है, तो जो बंदा बीच में बैठेगा, ठीक है, उसके लिए थोड़ी सी इनकन्वीनियंस हो सकती है लंबे सफ़र में। एक टांग ऊपर होगी या एक टांग नीचे होगी, या कोई छोटा बच्चा बैठे हो, ठीक है। और जो बीच में बंदा बैठेगा उसके लिए हेड स्पेस जो है वो अगर मुझ जैसा हो तो वो थोड़ा सा कंट्रोल कर सकता है, अगर मुझसे लंबा हो तो शायद उसके साथ यहाँ पे लगे। अच्छा जी, यहाँ की अगर हम हेड स्पेस की बात करते चलें, ठीक है, तो ऐसे तो हेड स्पेस इज़ ओके, सही है, मगर अगर मुझसे कोई लंबा बंदा बैठे उसको शायद थोड़ी सी तकलीफ का सामना करना पड़े। वन थिंग अबाउट दिस कार कि रूफ लाइन जो है बिल्कुल मेरे मुंह के ऊपर आ रही है, ठीक है, आप ये देख सकते हैं कि मेरा सर भी यहाँ पे लग रहा है। मगर मित्सुबिशी मिराज, वोक्सवैगन अप, टोयोटा आइगो, जापानीज सुजुकी स्विफ्ट, और भी 2-4 चीज़ें, और भी 3-4 गाड़ियों के नाम मुझे आ रहे हैं कि जिसमें रूफ लाइन का बड़ा इशू है। तो अगर उन गाड़ियों में रूफ लाइन का इशू है तो चलें, ये तो फिर अपनी शहजादी है जो आजकल लॉन्च हुई है, तो हम इसको बख्श देते हैं। मगर रूफ लाइन का जो इशू है वो पिछले लोगों के लिए यहाँ पे थोड़ा बहुत है। अच्छा जी, अगर हम हेड रेस्ट की बात करते चलें तो यहाँ पे 2 हेड रेस्ट मौजूद हैं, विच सजेस्ट कि ये गाड़ी 4 बंदों के लिए है। और अगर मैं सीटिंग कैपेसिटी को देखूँ तो 2 बंदे मुझ जैसे और एक छोटा बच्चा आराम से यहाँ पे कन्वीनियंटली बैठ सकते हैं। ये इसकी डिग्गी है। वन थिंग ऑफ अबाउट द डिग्गी है कि आपने जब भी डिग्गी खोलनी है तो आपने ऑल द वे आगे जाना है, आगे जाके आपने दरवाज़ा खोलना है, दरवाज़ा खोल के आपने ऐसा करके कष्ट करके बटन दबाना है, और फिर जो है वो डिग्गी खुलनी है। अच्छा जी, ये इसकी डिग्गी यहाँ पे हमारे पास मौजूद है, और आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ये इसका बूट स्पेस अवेलेबल है। हम इसको हटा के देखते हैं, ठीक है, आप ये देख सकते हैं कि स्टेपनी इन्होंने इसमें दी हुई है, और ये इसकी जो है वो जैक रॉड पाने की सहूलत मौजूद है। और प्रिंस जो है, प्रिंस में ये लिखा हुआ है, विच एक्चुअली लुक्स नाइस। चीप नहीं लगता, अच्छी गाड़ी लगती है। बस इसको यहाँ पे भी एक छोटा सा गट्टा दे देते, मतलब ये टायर जिसके ऊपर है, ठीक है, तो थोड़ी सी कन्वीनियंस हो सकती थी। बहरहाल इट्स ओके। आप देख सकते हैं कि इसके नीचे जो है स्टेपनी मौजूद है, और सीट्स को भी आप जो हैं अगर आपने बूट स्पेस लंबी करनी हो तो यहाँ से करके आप बिल्कुल आगे की तरफ लेके जा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी लंबा और स्पेशियस बूट बन गया है, विच अगेन इज़ अनदर प्लस पॉइंट फॉर प्रिंस पर्ल कि आप चाहें तो सामान अगर आपने कभी ज़्यादा रखना हो तो लंबा रख सकते हैं। अगर ये सीट्स के दरमियान स्प्लिट दे देते तो ज़्यादा अच्छा होता। तो ये है प्रिंस पर्ल का इंजन, 800 सीसी इंजन है ये। अगर हम इसके एवरेज की बात करते चलें तो अकॉर्डिंग टू देम ये शहर में एवरेज देगी तकरीबन 16 से 18 किलोमीटर पर लीटर,
और ऑब्वियसली अगर आप लॉन्ग रूट पे इसको एक मुनासिब स्पीड में चलाएंगे, 100 की स्पीड पे चलाएंगे, तो उसमें भी आपको ये तकरीबन 18 से 20 किलोमीटर पर लीटर की एवरेज देगी। तो ओवरऑल एक स्टाइलिश सी लुक आती है, ठीक है। और ख़ास तौर पे जो इन्होंने वुडन इंटीरियर का टच दिया हुआ है बीच में, और वाइट का जो इन्होंने एक हल्का सा कॉम्प्लीमेंट किया है, ये काफ़ी इनरिच करता है इन लुक को, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। लेट्स टॉक अबाउट द सनशेड। सो वी हैव अ स्मॉल वैनिटी मिरर ओवर हियर। ये इसकी लाइट्स हैं, लाइट्स भी डिसेंट हैं, अच्छी हैं। और यहाँ पे वैनिटी मिरर नहीं है, अलबत्ता यहाँ पे एक छोटी सी पॉकेट मौजूद है कि जिसमें आप अपना कोई पेपर वगैरह रख सकते हैं। और छत भी जो है उसमें भी इन्होंने हल्का सा स्टाइल मारा हुआ है, जो कि एक्चुअली अच्छा लग रहा है, बुरा नहीं लग रहा। आप ये देख सकते हैं छत को, ये दो अलग से हमारे पास जो है ये चीज़ जा रही है, जो कि डिसेंट लग रही है, बुरी नहीं लग रही, अच्छी लग रही हैं। तो आइए बात करते हैं प्रोज एंड कॉन्स की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कॉन्स की। अच्छा जी, 2020 चल रहा है और एक ऐसी गाड़ी लॉन्च हुई है जिसमें एयर बैग्स नहीं है, वन थिंग। और दूसरा, आप ये देख सकते हैं कि हल्की सी भी अगर आप मार्केटिंग स्ट्रेटजी का अंदाज़ा लगाएं और आप मार्केट रिसर्च आपकी कंप्लीट हो, तो आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक 660 सीसी आज के दौर में तकरीबन 18 से 20 लाख की सेल हो रही है, वो भी 3-3 साल पुरानी। उसमें ऐसी क्या चीज़ है? ऑटोमेटिक गियर जनाब। तो इन्होंने गाड़ी लॉन्च की है मैनुअल गियर में, और ऑटोमेटिक वेरिएंट इन्होंने लॉन्च नहीं किया। आई थिंक इट्स अ बिट टर्न ऑफ कि आप 2020 में ऐसी चीज़ लॉन्च कर रहे हैं जो सिर्फ मैनुअल है और अच्छी खासी इसके एस्थेटिक्स हैं, अच्छा खासा इंटीरियर है, एक्सटीरियर, इट्स अ गुड लुकिंग कार। ये ऑटो में भी लॉन्च करते तो काफ़ी इनको पायदारी मिलती, बेशक लाख सवा लाख रुपए प्राइस ऊपर रख लेते। अच्छा जी, अगर हम इसके प्रोस की बात करते चलें, तो वन थिंग दैट इज़ वेरी गुड एंड वेरी एफिशिएंट कि प्राइस जो है वो काफ़ी कम्पिटिटिव है, काफ़ी अच्छी है। आपको इस प्राइस के बदले में आपको एक मेहरान मिला करती थी जो इंतहाई पायदार थी, अब वो डिसकंटिन्यूड हो चुकी है, ठीक है। इसके बाद जो आती थी वो बेसिक सुजुकी ऑल्टो आती थी, वो भी डिसकंटिन्यूड हो चुकी है। अब वो ऑटो आती है, मैनुअल आती है, और वो पहुंची हुई है जनाब 14.5-16 लाख रुपए पे गाड़ियाँ वो पहुंची हुई हैं। इसके अलावा हमें जो चीज़ मिलती है वो मिलती है 0 मीटर में यूनाइटेड ब्रावो, जो कि पर्सनली मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तीसरा ये कि यूनाइटेड ब्रावो का या ज़ोटे 100 का हैंडल्स बहुत ही टर्न ऑफ थे। इसके हैंडल